ये लड़का अपने बाप के द्वारा दी गई टोपी को पहनकर गांव से शहर की ओर जा रहा था। काफी चलने के कारण ये लड़का एक बड़े पेड़ के नीचे टोपी उतारकर आराम से सो गया। जब लड़का सो रहा होता है तब एक शैतान बंदर उसकी टोपी उठाकर पेड़ पर चढ़ जाता है। लड़का नींद से उठता है, देखता है बंदर टोपी से खेल रहे हैं। लड़का बहुत गुस्सा होता है। लड़का बंदर से हाथ जोड़ता है, लेकिन बंदर टोपी नहीं देता है। ये बंदर नकलची होता है, ये बात लड़का समझ चुका था और चुपके से एक पत्थर उठा लिया। और लड़का एक पत्थर बंदर पर फेंकता है और बंदर टोपी लड़के पर फेंक देता है। लड़के को टोपी मिल जाती है, लेकिन लड़का अभी भी रो रहा है। किसी ने सब्सक्राइब शेयर नहीं किया।